क्या आप जानते हैं आपकी रसोई की ये छोटी सी चीज अजवाइन एक पूरी औषधि है। पाचन ठीक करे। इसमें थाइमोल होता है जो पेट के एंजाइम्स को एक्टिव करता है। खाना खाने के बाद आधा चम्मच अजवाइन जरूर लें। गैस और खांसी में राहत। अजवाइन में एंटीवायरल और एंटी फ्लैटुलेंट गुण होते हैं। काढ़ा पिएं या अजवाइन को सूंघें, बंद नाक भी खुलेगी। मासिक धर्म और वजन कम करने में मददगार। ये मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है और मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है। सुबह खाली पेट अजवाइन पानी लें। मुंह के छाले और संक्रमण से बचाव। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल गुण हैं। अजवाइन पानी से कुल्ला करें या काढ़ा पिएं। ऐसे और घरेलू ज्ञान के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।